नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश करो कॉफसिल्स कफ सिरप का रिव्यू। कॉफसिल्स कफ सिरप आप सभी जानते हैं, ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कफ के इलाज में। ये कफ, कोल्ड और सोर थ्रोट मतलब सर्दी, खांसी, गले में खराश का इलाज करने में कारगर है। ये बहुत ही गुणकारी है। सिप्ला द्वारा निर्मित बढ़िया क्वालिटी का ये सिरप है। 2 साल के ऊपर के बच्चे बड़े इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉफसिल्स कफ सिरप बहुत ही गुणकारी है, रिजल्ट बेमिसाल है। जानते हैं इसका कंटेंट है। इसमें डाइफेन हाइड्रामाइन और अमोनियम क्लोराइड, इसके अलावा इसमें है सोडियम साइट्रेट। टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्सेलेंट होने के कारण सभी इसे लेना पसंद करते हैं। कॉफसिल्स कफ सिरप ओटीसी मेडिसिन है, सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। कॉस्ट सिर्फ 75 रुपीज़, बहुत ही अफोर्डेबल है। ये सेफ है, इफेक्टिव है। 100 ml की ये बोतल में अवेलेबल है, जिसका फ्लेवर ऑरेंज है। जानते हैं इसके डोसेस। सारे डोसेस के बारे में यहाँ पे लिखा है। 2 से 5 साल तक आपको आधा चम्मच देना है, मतलब 2.5 ml हर 4 घंटे के बाद। 6 से 12 ईयर्स के बच्चों को 1 चम्मच देना है, मतलब 5 ml हर 4 घंटे के बाद। और 12 साल के ऊपर और अडल्ट्स के लिए 2 चम्मच मतलब 10 ml हर 4 घंटे बाद देना है। ये बहुत ही गुणकारी है, रिजल्ट बेमिसाल है। हर बार इस्तेमाल करने से पहले बोतल को अच्छी तरह से हिलाएं। डॉक्टर की सलाह से भी इसे ले सकते हैं। इसके एक्शन फास्ट है। यह मल्टीपर्पज सिरप है। कफ, कोल्ड, सोर थ्रोट से परेशान हो तो इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।